Investment and securities market are subject to market risk. Please consult your financial consultant before making any investment. Indira Securities does not guarantee or recommend any of the stock. Investment should be made as per your decision. So, guys, again, welcome you all to this webinar. Now, this webinar will basically focus on how, as a retail trader, you can simply sign up yourself for the algo trading, and in three very, very simple steps, in not more than 5 minutes, you would be algo ready and your algo trading will start automatically. So, friends, before sharing you the process of how you can start your algo trading, let me first share with you why algo trading is required. You know, maximum retail traders we meet in the market, they complain that they are losing money in the stock market. Maximum of them, almost 90% of the retail traders are losing. And friends, this is even when the market is rising, then also they complain that they are losing the money. Falling markets, we can understand that if you bought a delivery of a stock and it is not rising, so you'll automatically lose the money. But in a rising market, if you are losing money, then there must be something wrong in the strategy which you have to modify. So there are some points which I have written down very specifically and very clearly, which will emphasize that what is exactly is the reason in markets. So friends, first is the lack of exit strategy. Now what I mean by exit strategy, so let's say if you have entered a trade, there could be two conditions, whether you are in profit or whether you are in loss. So if you are in profit, you don't know how much profit is the right profit and when you should book the profit and exit. On the contrary, if you are in the loss, then also you don't have a clarity that where you should exit and how much loss is justified. So this is a very scientific method. It comes, nobody in the world 10%, 3%, 5%, 20%, 50%, 100% is the right exit strategy. No. Because every stock, every market, every phase has its different characteristics. Too much noise in the market. So you log on to a news channel, there are 10 different tips being given to you. You talk to your broker or maybe a sub broker, he gives you 5 different tips. You log on to a Telegram, WhatsApp, hundreds of different tips are given to you. So you don't know actually which stock or which particular asset is perfect for you. Two, no risk management. So you don't know, you have bought a share, let's say someone thought that, okay, DHFL is a very good company. It was trading at 600. It is at 50 rupees. Let's buy it. You don't know whether to exit at 45 or whether to exit at 5 rupees. So you don't have any risk management strategy in place. No knowledge of money management. So how you manage your money? So let's say if you have 10 lakh rupees or 1 lakh rupees of amount with you. So 50% has to go into delivery, 20% into blue chip investment, 20% into algo, and maybe remaining in intraday or discretionary trading. So you don't have that clear cut money management plan. Poor trading consistency. Now, I believe, friends, this is the most important, most critical pain point of a trader. So now let me cover these things in Hindi. So if there is someone who does not understand Hindi and only wants English, so please ping me, I will mix the language. So poor trading consistency se ye matlab hai, friends, ki why I am speaking in Hindi, because I am getting some messages that please speak in Hindi, and so we are more comfortable in Hindi. So that's why I am shifting from English to Hindi. So poor trading consistency means that if you are, आपने एक स्ट्रैटेजी बना ली है, आपने स्ट्रैटेजी बनाई, फॉर एग्जांपल कि जैसे ही निफ्टी अपने 15 मिनट की रेंज को ब्रेकआउट देता है, मैं 1% का स्टॉप लॉस लेके बाय कर दूंगा एंड वाइस वर्सा,
आपने 5 दिन उसमें ट्रेड किया, छठे दिन आपको बहुत बड़ा लॉस हो गया। अब आपने सोचा कि मेरी तो स्ट्रेटेजी गलत है, या मेरी स्ट्रेटेजी में कोई दिक्कत है, या मुझे ट्रेडिंग करना ही नहीं चाहिए, आपने ट्रेडिंग छोड़ दी। अब आपने जब ट्रेडिंग छोड़ी, किस्मत से या बदकिस्मती से, उसके अगले दिन उस स्ट्रेटेजी में सबसे अच्छा प्रॉफिट। तो दोस्तों, कहने का मतलब ये है कि अगर आपको एक ट्रेडिंग प्लान चूज कर रहे हैं, पहले तो ट्रेडिंग प्लान क्यों चूज किया है, इसका 5 पॉइंट आंसर आपके पास होना चाहिए। आज अगर मैं कोई ट्रेडिंग प्लान चूज कर रहा हूँ, मेरे पास उसकी बैक टेस्टिंग स्ट्रेटेजी है कि नहीं, मैंने उस ट्रेडिंग प्लान का किसी से कंसल्टेशन किया है कि नहीं, वो ट्रेडिंग प्लान में रिस्क कितनी है वो मुझे मालूम है कि नहीं, ड्रॉडाउन कितना है वो मुझे मालूम है कि नहीं। अगर आपकी ट्रेडिंग प्लान परफेक्ट है, उसके बाद आपकी कंसिस्टेंसी नहीं है मार्केट में, तो वो कहीं ना कहीं गड़बड़ वाली बात। इमोशंस, वी आर ह्यूमन बींग्स, सबके इमोशंस हैं, डर सबको लगता है, लॉस सबको होता है, मगर आपको डर लगे डर ना लगे ऐसा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि डर सबको लगेगा। जब पैसा खोएगा, मेरा हो, आपका हो, राकेश झुनझुनवाला का हो, या बड़े से बड़े ट्रेडर का पैसा हो, जब वो पैसा जाएगा तो डर सबको लगेगा। तो पॉइंट ये है दोस्तों कि जब आप ट्रेडिंग कर रहे हैं, तब आपको ये चीज अगर क्लैरिटी है कि किसी पर्टिकुलर स्ट्रेटेजी में कितना रिस्क है, ये कितना ड्रॉडाउन है, तो आप थोड़ी हद तक इमोशंस को कंट्रोल कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मैंने एक बैकटेस्ट, एक स्ट्रेटेजी निफ्टी की बैकटेस्ट की, और बैकटेस्टिंग में ये निकल के आया कि निफ्टी में मेरे को एक दिन में 25,000 का लॉस हो गया था। फॉर एग्जाम्पल, वैसे हमारी इंटरडे स्ट्रेटेजीज में इतना लॉस नहीं होता, बट मैं एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ। मैं मेंटली क्लियर हूँ कि बॉस, ये स्ट्रेटेजी में मैं 30,000 तक का लॉस हो जाएगा तो मुझे कोई दिक्कत नहीं। उस स्थिति में मेरे इमोशंस पे कंट्रोल रहेगा, क्योंकि मेरा पैनिक बटन या जो मेरा हार्ट बीट है वो 30,000 तक बढ़ेगा नहीं। 30,000 का लॉस हो गया तो मतलब मैं समझूंगा बॉस कुछ तो गड़बड़ हो गई अब स्ट्रेटेजी में, अब दुकान बंद करो और आगे बढ़ जाओ। तो यही एक तरीका है कि आप प्रॉपर ट्रेडिंग प्लान बनाएं और उस तरीके से आप ट्रेडिंग करें। अब दोस्तों, एल्गोरिदम ट्रेडिंग होता क्या है, मैं आपको एक बेसिक आइडिया देता हूं। वैसे बहुत नई चीज नहीं है एल्गो ट्रेडिंग, मैं फिर भी एक आपको आइडिया देता हूं। देखिए, एल्गो ट्रेडिंग बेसिकली क्या है, एल्गोरिदम मतलब एक ट्रेडिंग प्रोग्राम होता है, ट्रेडिंग कोडिंग होती है, ट्रेडिंग सिस्टम बना हुआ होता है। मेरे पास एक ट्रेडिंग आइडिया, फॉर एग्जांपल, मैंने अभी एक 15 मिनट रेंज ब्रेकआउट का आइडिया दिया। 15 मिनट का जैसे रेंज ब्रेकआउट होता है, 1% का स्टॉप लॉस लाकर मैं बैंक निफ्टी में एंटर हो जाऊंगा और स्टॉप लॉस ट्रेड करूंगा। जैसे मार्केट 1-1% बढ़ते जाएगा, मैं स्टॉप लॉस ट्रेड करूंगा 3:15 बजे तक। तो या तो स्टॉप लॉस ट्रिगर होगा या 3:15 हो जाएगा, विच एवर इज अर्लियर, मैं एग्जिट हो जाऊंगा उसमें। अब ये तो है मेरा ट्रेडिंग आइडिया। अब मैंने उस ट्रेडिंग आइडिया को कन्वर्ट किया एक ट्रेडिंग लैंग्वेज में। बहुत सारे लैंग्वेज है दोस्तों, AFL, ME ब्रोकर लैंग्वेज होती है, पाइथन, पाइन लैंग्वेज होती है ट्रेडिंग व्यू की, ग्रीक की अलग लैंग्वेज होती है, फाल्कन सॉफ्टवेयर की अलग लैंग्वेज होती है। हर ठीक है, आप बनता है इस स्ट्रेटेजी में पैसा लगाना, आपने पैसा लगा दिया, आपने पेपर ट्रेडिंग की, कई सारे ब्रोकर्स हैं जो प्लेटफॉर्म अभी हम आपको दिखाएंगे उस पर पेपर ट्रेडिंग अलाउड है। कई सारे ब्रोकर्स हैं जो पेपर ट्रेडिंग करते हैं। पेपर ट्रेडिंग मतलब जैसे ही सिग्नल आएगा, आपका डमी ट्रेड हो जाएगा, आपके अकाउंट में ट्रेड नहीं जाएगा, मगर आपके सिस्टम में दिखने लगेगा कि हाँ ये ट्रेड हो गया, तो आपको एकदम रियल ट्रेडिंग की फीलिंग आएगी। तो ग्रीड एंड फियर को निकालने का सबसे अच्छा तरीका पेपर ट्रेडिंग करना। अगर आपकी पेपर ट्रेडिंग सक्सेसफुल रही, आपको लगा नहीं ठीक है ये मेरे हिसाब से चल रहा है, फिर आप स्ट्रैटेजी को लाइव लेके जाइए, लाइव पैसा लगाइए। अगर आपके 5 लॉट की हिम्मत है तो 1 लॉट से चालू कीजिए, पैसा मिले अगले महीने 2 लॉट कीजिए, फिर पैसा बन रहा है 2 महीने तक आप 2 लॉट में काम कीजिए, फिर पैसा बन रहा है 1-1 लॉट करके आप एवरी मंथ बढ़ाइए। तो ये होता है दोस्तों एल्गोरिथम ट्रेडिंग। बहुत सिस्टमेटिक आपको लग रहा होगा सुनने में, और उतना ही अच्छा लगता है जब पैसा बनता है। हाँ, थोड़ा बोरिंग हो जाता है, क्योंकि इसमें आप अपनी तिगड़म नहीं लगा सकते। मैं बहुत हिंदी भाषा में बात करूं तो हर ट्रेडर वो सोचता है यार ये बहुत अच्छा, अरे आइडिया 4 रुपए में ले लिया होता मैं, आज 9.5 रुपए है। तो ये चीजें आप एल्गोरिदम में नहीं लगा सकते, क्योंकि आप एक बैक टेस्टेड मॉडल के थ्रू आए। तो आपको अगर ये चीजें करनी है तो 10% कैपिटल अपना अलग रख दीजिए, और जितना गेम खेलना है आपको मार्केट में खेलिए। तो दोस्तों, ये होता है एल्गोरिदम ट्रेडिंग, एक प्रॉपर सिस्टम बनाना, उसको एक सॉफ्टवेयर में लेके आना, और एंट्री एग्जिट रूल प्रॉपर बना करके आपने उसको लाइव ट्रेडिंग। दोस्तों, एल्गो ट्रेडिंग के 2 तरीके होते हैं मुख्यतः। एक तो होता है आप एक ट्रेडिंग सॉफ्टवेयर के थ्रू काम करें, जैसे हमारे यहाँ एक सॉफ्टवेयर है ग्रीक, हम बहुत सारे हमारे क्लाइंट्स हैं जो ग्रीक सॉफ्टवेयर में काम करें।
तो एक तरीका होता है दोस्तों ग्रीक सॉफ्ट में आपने काम किया, दूसरा तरीका होता है वेबसाइट के थ्रू या क्लाउड के थ्रू आप काम करते हैं। वेबसाइट पे आपने अपनी स्ट्रेटेजी होस्ट कर दी और वेबसाइट पे आप हर चीज कर रहे हैं, आपको कोई सॉफ्टवेयर की जरूरत नहीं है, आपको क्लाउड सर्वर की जरूरत नहीं है, वेबसाइट के थ्रू आप सारी ट्रेडिंग कर रहे हैं। दोनों के अपने प्लस एंड माइनस पॉइंट होते हैं, बट मोर ऑर लेस आजकल इतना रिफाइनमेंट हो गया है कि वेबसाइट पे भी ट्रेड में मुश्किल से एक डेढ़ सेकंड का डिले आता है, उससे ज्यादा डिले आता है। सॉफ्टवेयर में तो मिली सेकंड्स में भी डिले नहीं आता है, मिली सेकंड्स में आता है डिले, और जब आप वेबसाइट के थ्रू काम करते हैं दोस्तों थोड़ा सा डिले आता है आजकल, वो भी समझ गया है। अब हम देखते हैं दोस्तों कैसे हम वेबसाइट पे काम कर सकते हैं। आई होप मेरी वॉइस एकदम क्लियर है दोस्तों आप लोगों को, ठीक है। अब मैं आपको शुरू से सिखाता हूं कि ये वेबसाइट पे कैसे काम करता हूं। दोस्तों मैं आपके साथ शेयर करूं कि एक वेबसाइट है tradetron.tech, ये एक ऑनलाइन एल्गो प्लेटफॉर्म है और आप देख सकते हैं इंदिरा सिक्योरिटीज का अब इस कंपनी के साथ टाई अप है और के जितने क्लाइंट हैं, अब इस पे कैसे आपको कॉन्फिगर करना है मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताता हूं और कितनी आसान तरीके से दोस्तों आप देखिएगा कि आप इसको कॉन्फिगर करके काम कर सकते हैं। ये वेबसाइट है दोस्तों tradetron.tech, आप indratrade.com की वेबसाइट पे भी जा सकते हैं दोस्तों। मैं आपको शुरू से दिखाता हूं आप कैसे इसको लॉगिन करेंगे। ये वेबसाइट है दोस्तों indratrade.com की, आप यहां गए, अब जैसे हमारी वेबसाइट में जाएंगे आपको सर्विसेज में नीचे एल्गो ट्रेडिंग दिखेगा यहां पे दोस्तों। आप जैसे एल्गो ट्रेडिंग पे क्लिक करेंगे आप इस पेज पे आ जाएंगे जो है indratrade.com/tradetron। आपको सिंपली ये करना है, आपका नाम डालना है, आपका मोबाइल नंबर एंटर करना है, आपका ईमेल आईडी डालना है, और आप साइन अप पे आप क्लिक कर दें। जैसे आप साइन अप पे क्लिक करेंगे ये इंफॉर्मेशन हमारे पास आ जाएगी और आपकी ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी tradetron.tech। और सिंपल स्टेप है दोस्तों, मैं एक बार आपको वर्बली रिपीट कर देता हूं। आप जाएंगे indratrade.com पे एल्गो के सेक्शन में, आप indratrade में आप नीचे गए एल्गो के सेक्शन में, एल्गो ट्रेडिंग पे क्लिक किया दोस्तों आपको ये tradetron का पेज ओपन हो जाएगा। आप सिंपली ये फॉर्म फिलअप करें और आप सीधे tradetron की साइट पे आ जाएंगे। अब दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे आप साइन अप में जाएं, आपकी डिटेल्स एंटर करें, नेम, ईमेल आईडी, ये सारी चीजें आप एंटर करके आप साइन अप कर दें। मैं डमी डिटेल एंटर कर रहा हूं, कंट्री सेलेक्ट की आपकी, सिटी सेलेक्ट की, आपने अपना पासवर्ड रखा यहां पे,
एग्री किया और आपने सीधे साइन अप पे क्लिक कर दिया। अब चूंकि दोस्तों यहां पे मेरा ऑलरेडी अकाउंट बना हुआ है, इसलिए मैं सीधे साइन इन में जाऊंगा। ये देखिए दोस्तों, जैसे मैं एंटर गया ये वेबसाइट ओपन हो जाती tradetron.tech। फर्स्ट स्टेप आपने साइन अप किया, सेकंड स्टेप आप ये करेंगे, यहां पे चूंकि मैं ऑलरेडी साइन अप हूं, आप यहां पे जाएंगे ब्रोकर एंड एक्सचेंज में। जैसे आप ब्रोकर एक्सचेंज में जाएंगे, यहां पे आप सेलेक्ट करेंगे आपके ब्रोकर का नाम इंदिरा सिक्योरिटीज, आपके पास ब्रोकर का नाम आ गया। अब जैसे आपने ब्रोकर का नाम सेलेक्ट करिए, यहाँ पे आप उसको एडिट पे क्लिक करेंगे दोस्तों, आपको एडिट का सेक्शन आ जाएगा। यहाँ पे आप अपनी क्लाइंट आईडी डालेंगे और यहाँ पे एपीआई की। अब दोस्तों ये एपीआई की आपको इंदिरा सिक्योरिटीज से मिलेगी, आप या तो इंदिरा सिक्योरिटीज के कस्टमर केयर पे कॉल कर सकते हैं या elgo@indiratrade.com पे मेल करें, आपको एपीआई की यहाँ पे मिल जाती है। आप जैसे एपीआई की एंटर करते हैं दोस्तों, यहां पे आपको उसके बाद अपने यहां पे इसको सेव किया, जैसे सेव करते हैं उसके बाद आपको एक लिंक पे क्लिक करना है। आप जैसे लिंक पे क्लिक करेंगे, आपको इंदिरा सिक्योरिटीज का पेज आ जाएगा। यहां पे क्लाइंट आईडी और पासवर्ड डाल करके आप जैसे ही एंटर करेंगे दोस्तों, आपका सिस्टम रेडी हो जाएगा ट्रेड करने के लिए। तो आपको डेली मॉर्निंग में 9 बजे से 9:15 बजे से पहले डेली ये प्रोसेस करना है कि आपको करके इस पे, आप जैसे क्लिक करेंगे इंदिरा सिक्योरिटीज पे, आप लॉगिन करेंगे, आपकी ट्रेडिंग चालू हो जाएगी। दोस्तों अगर आपको ये थोड़ा डिफिकल्ट लग रहा है तो घबराने की कोई जरूरत नहीं है, आप हमारे कस्टमर केयर डेस्क पे कॉल करें या एल्गो आईडी पे आप क्लिक करें, आपको पर्सनलाइज एनी डेस्क पे इसकी ट्रेनिंग दी जाएगी। तो दोस्तों अभी मैं लॉगिन प्रोसेस पे ज्यादा डिस्कस ना करके सीधे आता हूं कि इस वेबसाइट की या इस पोर्टल की क्या खासियत है, जो मेरा सबसे बड़ा उद्देश्य है आज के वेबिनार का। अब दोस्तों आप यहां पे स्ट्रेटेजी पे आएंगे, आप सीधे यहां पे अपने मार्केट प्लेस पे चले जाए। मार्केट प्लेस बहुत अच्छी चीज है दोस्तों, यहां पे आप देखिए 1000 से ज्यादा स्ट्रैटेजीज आपको अवेलेबल हैं यहाँ पे, जो आप सब्सक्राइब करके और उसमें ट्रेडिंग कर सकते हैं। अब आप बोलते हैं कि आप नए ट्रेडर हैं और आप अभी ट्रेडिंग नहीं करना चाहते हैं, आप सिर्फ एक पेपर ट्रेडिंग करना चाहते हैं, बहुत अच्छी बात है। उसका बहुत अच्छा तरीका ये है, आप ट्रेडट्रॉन में आपका अकाउंट ओपन करें। आप जब अकाउंट ओपन करते हैं तो आपको वहां पे एक सेक्शन मिलता है जिसमें कि आपको चूज करना पड़ता है कि आपको कौन सा प्लान चाहिए। जब आपके पास ये पेज आएगा प्लान का, तो आप सबसे पहले फ्री प्लान चूज करें। फ्री प्लान में दोस्तों ये होता है कि आप कोई भी स्ट्रेटेजी पे पेपर ट्रेड कर सकते हैं, आपके अकाउंट में ट्रेड नहीं लगेगा बट आप पेपर ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो मेरी कि अगर आप ट्रेड टाइम यूज कर रहे हैं, एटलीस्ट 15 दिन आप पेपर ट्रेडिंग कीजिए और उसके बाद फिर आप लाइव अकाउंट के लिए पे करके आप जा सकते हैं। इस पे भी हमारी एक, आप हमें कॉल करेंगे तो मैं आपको सारा इंफॉर्मेशन, ये जो आपको वेबिनार में मिल रहा है पर्सनलाइज इंफॉर्मेशन आपको मिल सकता है। आपको सिर्फ एक मेल ड्रॉप करना है elgo@indiratrade.com, आपको सारे, आपको आप कॉल आ जाएगा, सारी इंफॉर्मेशन आपको दे दी जाएगी। दोस्तों आप जैसे एल्गो ट्रेडिंग के पेज पे जाएंगे, आपको लास्ट में हमारे सारे कॉन्टैक्ट डिटेल्स दिखेंगे, आप
आपको एक मोबाइल नंबर का एक ईमेल आईडी, तो आप कॉल भी कर सकते हैं, आप ईमेल आईडी पे मेल भी भेज सकते हैं। अब दोस्तों मैं आपको बहुत अच्छी जो फीचर है इसका वो मैं आपको दिखाता हूँ। फॉर एग्जाम्पल मुझे ये चाहिए कि कैश मार्केट की स्ट्रेटेजी में मुझे काम करना है, तो मैं लेफ्ट में आपको यहाँ पे एक्सचेंजेस दिख रहा होगा, मैं यहाँ पे आऊंगा और मैं इंडियन इक्विटीज पे क्लिक कर दूंगा। तो ये क्या करेगा कि जितने भी एल्बोस बने हुए हैं जो कि इक्विटी मार्केट पे बने हुए हैं, कैश मार्केट पे बने हुए, ये आपको वो सारे दिखा देगा। जैसे आप देख रहे हैं ट्रेंड फॉलोइंग सिस्टम, फिर आप देख रहे हैं सिक्योर ट्रेड का कैश मार्केट का कोई सिस्टम है, सम रेंज ब्रेकआउट सिस्टम, आरएसआई सिस्टम, ऐसे आपको बहुत सारी स्ट्रेटेजी मिलेगी। अब आपको ये चूज करना कि कौन सी स्ट्रेटेजी पे काम करना। मैं एक स्ट्रेटेजी पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे आप देखिए दोस्तों इसमें लिखा हुआ है कैपिटल रिक्वायर्ड 1,00,000 रुपए और मंथली फीस आप अगर ट्रेड करेंगे तो 3,000 रुपए आपको मंथली फीस इनको पे करनी पड़ेगी ट्रेड करने के लिए। आपने बोला नहीं मुझे तो फ्री स्ट्रेटेजी में जाना है, रिलायंस स्कैल्पिंग स्ट्रेटेजी, ये स्ट्रेटेजी प्योरली रिलायंस स्टॉक के ऊपर बनी हुई है, 10,000 रुपए का कैपिटल रिक्वायर्ड है और इस तरीके से आप इसमें इसका स्टैटिस्टिक देख सकते हैं। आता है कि नहीं कोई और स्ट्रेटेजी मुझे चूज करनी है, तो दोस्तों आप यहां गए ट्रेंड फॉलोइंग सिस्टम, आपको पूरी स्ट्रेटेजी की डिटेल यहां पे मिल जाएंगी, स्टैटिस्टिक्स आपको यहां पे मिल जाएगा। आपको लगता है इस स्ट्रेटेजी में काम करना है, आपने सिंपली इसको सब्सक्राइब कर दिया स्ट्रेटेजी को। मान लीजिए मैंने एक स्ट्रेटेजी को यहां पे सब्सक्राइब कर लिया, मैंने जैसे इस स्ट्रेटेजी को सब्सक्राइब कर लिया यहाँ पे मैसेज आ गया स्ट्रेटेजी सब्सक्राइब सक्सेसफुली। अब मैं जाऊंगा माय स्ट्रेटेजीज में, दोस्तों ये जो मैं सारा बता रहा हूँ आपको वीडियो भी मिलेगा, आप आराम से वीडियो देख सकते हैं ट्रेडट्रॉन के पेज पे या ट्रेडट्रॉन के यूट्यूब साइट पे भी आपको मिलेगा। और अगर फिर भी आपको नहीं कुछ समझ में आता है तो ये हेल्पलाइन नंबर आपको इंडा ट्रेडिंग के, इंडा सिक्योरिटीज के एल्गो डेस्क के यहाँ पे मिल रहे हैं। तो जरूरी नहीं है दोस्तों आपको इस वेबिनार में सारी चीजें समझ में आ जाए, कुछ चीजें आपको समझ में आएंगी, कुछ चीजें शायद समझ में नहीं आएंगी। जो सब्सक्राइब की थी स्टॉकिस्टिक एंड आरएसआई की, मैं इस स्ट्रेटेजी के ऊपर गया, मैंने इसके सारे पैरामीटर्स देख लिए, अब मुझे लगता है कि हाँ ये स्ट्रेटेजी ठीक है, मैं इस पर्टिकुलर स्ट्रेटेजी में काम कर सकता हूँ, तो मैं इस स्ट्रेटेजी को और कुछ नहीं करूंगा सीधे डिप्लॉय कर दूंगा। ये मुझसे पूछ रहा है कि मल्टीप्लायर क्या है आपका, मल्टीप्लायर मतलब इसमें मिनिमम कैपिटल जो दी है उसका कितना टाइम आप ट्रेड करना चाहते हैं। तो इसमें मिनिमम कैपिटल है 1,00,000 रुपए, मैंने बोला कि नहीं मुझे 5,00,000 रुपए से ट्रेडिंग करनी, तो मैं यहाँ पे 5x क्लिक कर दूंगा। मैंने बोला मुझे पेपर ट्रेडिंग नहीं करनी, मुझे तो लाइव ट्रेडिंग करनी है, तो मैं लाइव ट्रेडिंग पे क्लिक कर दूंगा। और मैंने बोला मुझे इंदिरा सिक्योरिटीज पे काम करना, मैंने यहां पे गया और इसको मैंने डिप्लॉय कर दिया स्ट्रेटेजी। अब जैसे ही स्ट्रेटेजी में कोई भी ट्रेड आएगा ऑटोमेटिकली मेरे अकाउंट में जाकर के ये ट्रेडिंग होनी चालू हो जाएगी। तो दोस्तों इतना आसान है आपकी ट्रेडिंग चालू करना, आपको कोई बैठ के देखने की जरूरत नहीं है, आपने स्ट्रेटेजी एक बार डिप्लॉय कर ली, जब तक आप अनडिप्लॉय नहीं करते हैं सब्सक्राइब नहीं करते हैं तब तक वो स्ट्रेटेजी आपके अकाउंट में डिप्लॉयड रहेगी। आपको सिर्फ और सिर्फ मॉर्निंग में एक बार आकर के अपने लॉगिन, आपको अपने ट्रेडिंग अकाउंट को लॉगिन करना है और ऑथराइज करना है, ऑटोमेटिकली ट्रेड्स आएंगे, ऑटोमेटिकली इसमें एंट्री होगी, ऑटोमेटिकली एग्जिट होगा, आप इसमें हर टाइप की ट्रेडिंग कर सकते हैं, चाहे वो ऑप्शन की ट्रेडिंग हो, चाहे वो स्ट्रेटेजी जो हो वॉलेटिलिटी बेस्ड स्ट्रेटेजी हो, आप हर टाइप की स्ट्रेटेजी में काम कर सकते हैं। दोस्तों मैं अभी आपको दिखाता हूं कि और कौन कौन सी स्ट्रेटेजीज हैं इसमें। आप स्ट्रेटेजीज में गए,
मार्केट प्लेस में आप दोस्तों फ्री अकाउंट आपका ओपन कीजिएगा पेपर ट्रेडिंग का, जिसके बाद आप सारी ये चीजें फ्री ऑफ कॉस्ट देख सकते हैं, आपको कोई कॉस्ट पे करने की जरूरत नहीं है। आप बिल्कुल इसको एक्सप्लोर कीजिए कुछ दिन, उसके बाद आप देखिए। अब दोस्तों मैंने यहां पे सेलेक्ट किया एनएससी एफएनओ, अब मेरे पास यहां पे सारी एफएनओ एफएनओ की बहुत स्ट्रेटेजीज हैं इसमें, ऑप्शंस की, ऑप्शन बाइंग की है, ऑप्शन राइटिंग की है, डेल्टा न्यूट्रल स्ट्रेटेजीज हैं, थीटा रिलेटेड स्ट्रेटेजीज हैं, वॉलेटिलिटी रिलेटेड स्ट्रेटेजीज हैं, बहुत सारी स्ट्रेटेजीज हैं यहाँ पे। मान लीजिए मैं बैंक निफ्टी में जाऊं, ये मुझे स्ट्रेटेजी की स्टैटिस्टिक्स मिल रहे हैं, डिटेल्स मिल रही हैं, क्या क्या ट्रेड आए थे स्ट्रेटेजी में, वो सारा मुझे मिल रहा है। मुझे लगता है कि अगर ये स्ट्रेटेजी ठीक है और मुझे इसको सब्सक्राइब करना है, मैं इसको सब्सक्राइब करके पेपर ट्रेडिंग में जा सकता हूँ। मैं यहाँ पे सब्सक्राइब क्लिक करूंगा तो मेरे अकाउंट में आ जाएगा, मैं ट्रेडिंग कर सकता हूँ। मैं दोस्तों फिर से आपको बता रहा हूँ कि ये जरूरी नहीं है कि आप एक बार में पूरा सॉफ्टवेयर सीख जाएं, आप आपका फ्री ऑफ कॉस्ट अकाउंट ओपन कीजिए, आप कुछ दिन ट्राई कीजिए कैसे काम होता है, और फिर आप इसमें रियल पैसा लगा करके काम कर सकते हैं। अब दोस्तों मैंने ये बोला कि एनएससी में मेरे को काम करना, एफएनओ में काम करना, वॉलेटिलिटी बेस्ड स्ट्रेटेजी पे काम करना है, मैंने वॉलेटिलिटी पे क्लिक कर दिया। अब आप ये देखिए वॉलेटिलिटी में कुछ स्ट्रेटेजीज आ गई, जैसे स्ट्रेटेजी है प्लाज्मा, मैं इस पर क्लिक करता हूँ, देखता हूँ क्या है स्ट्रेटेजी। तो ये स्ट्रेटेजी का पूरा डिस्क्रिप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएगा, ये शॉर्ट टर्म वॉलेटिलिटी के बेसिस पे फोरकास्ट करता है और स्ट्रैडल, स्ट्रैंगल, स्ट्रिप, स्ट्रैप, इस टाइप के ट्रेड इक्वेट करता है। यहाँ पे आपको सारी डिटेल स्ट्रैटेजी मिल जाएंगी, आप सब्सक्राइब स्ट्रैटेजी आपके अकाउंट में सब्सक्राइब हो जाएगी। आप यहाँ स्ट्रैटेजीज में जाए, आपने जो स्ट्रैटेजी सब्सक्राइब की हुई है माई स्ट्रैटेजीज में आपको सारी स्ट्रैटेजीज अवेलेबल हो जाएंगी। ये देखिए, तो तीन सिंपल स्टेप में आपने अपनी एल्गोरिथम कंप्लीट की। यहां पे आपने पहले साइन अप किया, फिर साइन अप के बाद आप गए, आपने अपनी स्ट्रेटेजी सेलेक्ट, आपने अपना डेमो अकाउंट बनाया, आपने अपनी स्ट्रेटेजी सेलेक्ट की, और दोस्तों स्ट्रेटेजी सेलेक्ट करने के बाद आपने उस पर पेपर ट्रेडिंग एक्टिवेट कर दी। तो ये तीन सिंपल स्टेप्स हैं दोस्तों, जिसके वजह से या आपने जिन स्टेप्स को यूज करके आपकी ट्रेडिंग, आप एल्गो ट्रेडिंग स्टार्ट कर सकते हैं दोस्तों। बहुत आसान प्रोसेस है, मैं फिर से आपको कहूंगा दोस्तों, ये एक बार में आपको आ जाए ऐसा जरूरी बिल्कुल नहीं है। आप इसमें फ्री ऑफ कॉस्ट अकाउंट ओपन कीजिए, आप एल्गो ट्रेडिंग पेज पे जाकर के इंदिरा सिक्योरिटीज के indratrade.com/tradetron पे आप जाएं, तो फॉर्म फिलअप करें, आपका फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रेडट्रॉन अकाउंट ओपन करें दोस्तों, और उसके बाद आप जाकर के उसमें एटलीस्ट 15 दिन पेपर ट्रेडिंग करें। आप पहले पेपर ट्रेडिंग करें, समझें क्या प्रोसेस होता है इसका, उसके बाद आप जाकर के अपना रियल कैपिटल लगा करके दोस्तों आप ट्रेडिंग करें। तो ये वेबिनार लेने का ऑब्जेक्टिव यही था कि जो कहा जाता है मार्केट में कि एल्गो ट्रेडिंग बहुत मुश्किल है, एल्गो ट्रेडिंग के लिए सॉफ्टवेयर आना जरूरी है, कोडिंग आना, तो आपके सामने बिना एक सिंगल कोड लिखे हुए एल्गो ट्रेडिंग मेरे अकाउंट में स्टार्ट कर ली। इतना ही आसान है दोस्तों एल्गो ट्रेडिंग करना, जितना आपको इस वेबिनार में समझ में आया है। अब आप यहाँ पे अलग अलग तरीके की स्ट्रेटेजीज देख सकते हैं, वॉलेटिलिटी बेस्ड स्ट्रेटेजी है, आईवी बेस्ड स्ट्रेटेजी है, आर्बिट्राज बेस्ड स्ट्रेटेजी है, रेशियो स्प्रेड, अगर आप ऑप्शन ट्रेडर हैं, अभी ऑप्शन में अगर आपको काम करना है तो आपको उसके लिए बहुत नॉलेज चाहिए, बहुत ज्यादा कैलकुलेशन चाहिए, मगर ये सारा कैलकुलेशन ट्रेडट्रॉन के सर्वर पे हो रहा है। आपको सीधे स्ट्रेटेजी मिल रही है, सब्सक्राइब करें, काम करें, दैट्स इट। बहुत सारे करीब 1000 के ऊपर स्ट्रेटेजीज ट्रेडट्रॉन के प्लेटफॉर्म पे बिल्ड हो चुकी हैं,
आप ट्रेट्रॉन पे आकर के सेलेक्ट करें अपने रिस्क प्रोफाइल के हिसाब से और स्ट्रैटेजीज को आप ट्रेड कर सकते हैं। दोस्तों मैं एक छोटा डिस्क्लेमर यहाँ पे ये देना चाहूंगा कि रिस्क बहुत है एल्गो में भी, रिटर्न भी आता है। इंदिरा सिक्योरिटी कभी आपको ये नहीं बोलेगा कि आप ये पर्टिकुलर स्ट्रैटेजी सेलेक्ट करें, आपको आपके रिस्क एपेटाइट के हिसाब से या आपको अपने इन्वेस्टमेंट एडवाइजर की एडवाइस लेकर के ही इसको करना है। इंदिरा सिक्योरिटीज का काम सिर्फ इतना है कि आपको कहीं टेक्निकल हेल्प चाहिए वो हम आपको देंगे, आपको अकाउंट सेटअप करना है अपना, एपीआई की चाहिए वो हम आपको प्रोवाइड करके देंगे। दोस्तों कौन सी स्ट्रैटेजी सेलेक्ट करना ये प्योरली आपका काम है। ट्रेट्रॉन एक प्लेटफॉर्म है जिसके साथ इंदिरा सिक्योरिटीज ने टाई अप किया है, आप देख सकते हैं ये अकाउंट है हमारा इंदिरा सिक्योरिटीज का ट्रेट्रॉन में, ये हमारे प्रोफाइल में आप देख सकते हैं ये हमारा अकाउंट है इंदिरा सिक्योरिटीज का। तो सिर्फ हमने ट्रेट्रॉन के साथ टाई अप करके हमारे क्लाइंट्स को, जो कि बहुत सारे क्लाइंट्स हमें कहते थे कि हमें सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना पड़ता है, सिस्टम चला के रखना पड़ता है, क्लाउड सर्वर लेना पड़ता है, बहुत खर्चा आता है हमारा महीने का, उसमें भी एक दो स्ट्रेटेजी बना पाते हैं हम क्या करें। तो ये एक मार्केट प्लेस है जहां पे बहुत सारे स्ट्रेटेजी सेलर्स आ रहे हैं, वो कुछ स्ट्रेटेजीज फ्री में हैं, कुछ स्ट्रेटेजी चार्जेबल हैं, कुछ क्लाइंट्स आपसे कुछ अलग फीस लेते हैं उसमें। तो ये सारा आपका और स्ट्रेटेजी मेकर के बीच का अंडरस्टैंडिंग रहता है, हम सिर्फ आपको एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करते हैं। तो दोस्तों ये मेरा एक वेबिनार था, एक ये कोशिश थी कि हम आपको ये बता पाए कि कैसे आसान तरीके से आप एल्गो ट्रेडिंग कर सकते हैं। अब दोस्तों मैं फोरम ओपन करना चाहता हूं Q&A के लिए, ऑल्दो मैं फिर से आपको शेयर करूंगा एक सेशन में ट्रेड्रॉन को नहीं सीख सकते, आप फॉर्म फिलअप करें इंदिरा सिक्योरिटीज की वेबसाइट पर जाकर के, आप जिसे फॉर्म फिलअप करेंगे आपको ट्रेड्रॉन के पेज पर रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा और आपकी सारी डिटेल हमारे कस्टमर डेस्क पे आएगी और वहां से आपकी एपीआई की जनरेट हो जाएगी। तो बिना ये फॉर्म फिलअप किए आप ट्रेड्रॉन की साइट पर बिल्कुल ना जाएं दोस्तों, आप जैसे इस फॉर्म को फिलअप करेंगे तो ही हमारी सपोर्ट टीम आपको सपोर्ट कर पाएगी। तो अब दोस्तों फोरम ओपन है आपके क्वेश्चंस के लिए, सो इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस फील फ्री टू आस्क योर क्वेरीज, आपके सारे क्वेश्चंस आप हमें भेज सकते हैं एंड वी विल बी मोर देन हैप्पी टू आंसर देम। ओनली ट्रेडिंग इज अलाउड सर अनलिमिटेड डेज, आप अपना अकाउंट ओपन कर करके अनलिमिटेड डेज कर सकते हैं। हु विल सेलेक्ट द स्क्रिप्ट फॉर एल्गो ट्रेडिंग, बहुत अच्छा क्वेश्चन है सर, मैं आपको उसको प्रैक्टिकली करके बताता हूँ। आप किसी भी एक स्ट्रैटेजी पे जाएंगे, आपको स्ट्रैटेजी में ये दिख जाएगा कि उस पर्टिकुलर स्ट्रैटेजी में किन किन चीजों में काम होगा। जैसे मैं ये पर्टिकुलर स्ट्रैटेजी में गया, इसकी डिटेल में आपको ये दिख गया कि इसमें निफ्टी के ऑप्शंस में काम होता है, आपको यहाँ पे उसके डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा कि आपको किस पर्टिकुलर उसमें काम होता है, चूंकि ये ऑप्शन का है इसमें, इसलिए इसमें सिर्फ निफ्टी है। मैं आपको एक ऐसी जो करते हैं तो शायद आपका क्वेश्चन क्लियर हो जाएगा। दोस्तों मैं यहां पे गया मार्केट प्लेस में, मैं मार्केट प्लेस में इंडिया इक्विटीज, जैसे ही मैंने ये सिलेक्ट किया आप ये देखिए इसका डिस्क्रिप्शन आ गया। मान लीजिए मैं इस स्ट्रेटेजी पे गया, स्ट्रेटेजी पे गया मैंने देखा कैच की स्ट्रेटेजी है बट इसमें कोई डिस्क्रिप्शन नहीं है, मैं क्या कर सकता हूं, मैं जो इनके स्ट्रेटेजी के ओनर हैं मैं इसको एक मैसेज सेंड कर सकता हूँ यहाँ पे जा करके मेल में कि प्लीज शेयर विच स्टॉक्स विल बी ट्रेडेड इन दिस स्ट्रेटेजी। ये मैसेज आप जैसे भेजेंगे उनको पर्सनलाइज मैसेज चले जाएगा और वो आपको कांटेक्ट करेंगे या ईमेल के थ्रू, आपका फोन नंबर डालिए और आप डायरेक्टली स्ट्रैटेजी ओनर से बात कर सकते हैं, ही विल टेल यू कि किस स्ट्रैटेजी में आपका काम है।
और कोई क्वेश्चंस हैं तो प्लीज आप लोग पूछिए. नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऑप्शन बेस्ड ट्रेडिंग इस पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर में हो सकता है? डेफिनेटली हो सकता है सर. आप देखें यहाँ पे मैं माय स्ट्रेटजीज में गया, मार्केट प्लेस में मैं जाऊंगा, मैं जैसे ही मार्केट प्लेस में जाऊंगा मैं यहाँ पे NSE FNO NSE FNO ऑप्शंस रिलेटेड, फ्यूचर एंड ऑप्शन रिलेटेड स्ट्रेटेजी आएंगी. और दोस्तों इस प्लेटफॉर्म पे 90% जो डेरिवेटिव स्ट्रेटेजीज हैं वो ऑप्शंस पे ही हैं. देखिए आपको बहुत इंफॉर्मेशन इस पर्टिकुलर पोर्टल पे मिल जाएगी. नेक्स्ट क्वेरी है इसमें P&L हम कैसे देख सकते हैं. दोस्तों इसी स्ट्रेटेजी में मैं आपको दिखाता हूं. यहाँ पे इन्होंने अपना डिस्क्रिप्शन दिया है. अब देखिए ये साइड में 50,000 की कैपिटल लगाई थी इन्होंने और अभी 8,000 रुपए का प्रॉफिट दिख रहा है इस पर्टिकुलर स्ट्रेटेजी में. ये सारे स्टैटिस्टिक्स आपको यहाँ पे दिख रहे हैं. डेट वाइज आपको स्टैटिस्टिक दिख रहा है कि किस पर्टिकुलर दिन कितना प्रॉफिट किस स्ट्रेटेजी में. दोस्तों बैक टेस्ट प्लेटफॉर्म जो होता है वो आपको हेल्प करता है कि अगर आपका कोई एक लॉजिक है या कोई एक स्ट्रेटेजी है तो उस स्ट्रेटेजी में आप अगर बैक टेस्ट करते, मान लीजिए ये पर्टिकुलर स्ट्रेटेजी है, कुछ कुछ स्ट्रेटेजीज में ये बैक टेस्ट ऑप्शन चालू हुआ है, कुछ कुछ में बैक टेस्ट ऑप्शन नहीं चालू हुआ है. अभी भी ट्रेडट्रॉन ने बैक टेस्ट को बीटा मोड पे रखा है, मतलब स्ट्रेटेजी आप बैक टेस्ट कर सकते हैं, वो ऑप्शन अभी ट्रेडट्रॉन का स्टार्ट नहीं हुआ है. अगर आपको प्रॉपर बैक टेस्ट रिजल्ट्स चाहिए तो आप उस स्ट्रेटेजी के ओनर को मैसेज करें जैसे मैंने अभी आपको करके बताया और वहां से आपको बैक टेस्ट के रिजल्ट्स मिल सकते हैं. तो अभी ये बीटा फेज में है बैक टेस्ट. अभी आप पर्सनली स्ट्रेटेजी ओनर को कॉन्टेक्ट करके इसके बैक टेस्ट रिजल्ट्स ले सकते. सक्सेस रेशियो हर स्ट्रेटेजी है. कई सारी स्ट्रेटेजी है जो लॉस मेकिंग भी है, मगर चूंकि आप जानते हैं कि हर मार्केट फेज में कुछ स्ट्रेटेजी प्रॉफिट होंगी कुछ लॉसिंग होंगी, इसलिए हर स्ट्रेटेजी प्रॉफिट बनाएगी ये जरूरी नहीं है. और दोस्तों मैं ये भी आपको बताऊं कि जरूरी नहीं है कि एल्गो ट्रेडिंग में आपको प्रॉफिट ही हो. ऑल्दो इंदिरा सिक्योरिटीज कोई स्ट्रेटेजी आपको सजेस्ट नहीं कर रहा है, ये आपका ओनर्स है कि आप इस स्ट्रेटेजी को सेलेक्ट करें. हम सिर्फ एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइडर हैं, बट हर स्ट्रेटेजी में प्रॉफिट हो ये जरूरी नहीं है. तो बेटर ये है कि आप उस स्ट्रेटेजी में मनी इन्वेस्ट करने से पहले पेपर ट्रेडिंग करके देखें. दोस्तों और भी कोई क्वेरीज हो तो प्लीज आप पूछें. सो बिफोर वी एंड द वेबिनार फील फ्री टू आस्क योर क्वेरीज. सो फ्रेंड्स नाउ वील बी एंडिंग द वेबिनार. इट वॉज वेरी नाइस डिस्कसिंग विथ यू. मुझे लगा, मुझे मैं अज्यूम करता हूं कि आपको कुछ ना कुछ बहुत अच्छे पॉइंट्स मिले हों और आप समझ पाए हों कितनी आसानी से आप एल्गो में ट्रेडिंग कर सकते हैं. फिर भी दोस्तों आपकी अगर कोई क्वेरीज हैं trade.com/tradetron पे जाएं, आपके यहाँ पे डिटेल्स एंटर करें या हमारे कस्टमर केयर नंबर पे या ईमेल आईडी पे आप क्लिक करें, आपको सारी इन्फॉर्मेशन एल्गो ट्रेडिंग रिलेटेड मिल सकती है. सो थैंक यू एवरीबडी फॉर अटेंडिंग दिस वेबिनार. Now we'll be ending this particular webinar. If you have any queries, आप definitely हमें queries send कर सकते हैं और हम उन queries का जरूर answer करेंगे.